हेलो दोस्तों, आज है हमारे पास हायर की एक एलईडी टीवी जो कि 32 इंच की है। आज मैं इसी की अनबॉक्सिंग करूंगा और इसका पूरा डिटेल आपसे शेयर करूंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसका मॉडल नेम आपको दिख रहा होगा LE32A7 स्मार्ट टीवी है दोस्तों। और यह आपको 2 स्टार रेटिंग के साथ देखने को मिलती है। मेड इन इंडिया है और इसमें कई सारे ऐप भी आपको सपोर्ट करते हुए दिख जाएंगे। और यह 80 सेंटीमीटर है, हमने आपको पहले ही बताया है। अब बॉक्स के बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे भी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, एक स्टिकर दिख रहा होगा आपको। इस स्टिकर में दोस्तों आपको मेड इन इंडिया लिखा हुआ और इस एलईडी का सारा डिटेल इसमें भी मेंशन है। और इसकी बॉक्स प्राइस की बात करें तो यह 27,990 रुपये का आपको ऑल इन टैक्सेस के साथ देखने को मिल जाएगा। बट दोस्तों आपको जो है यह रियल प्राइस नहीं है, तो रियल प्राइस कुछ और है दोस्तों, उसको मैं बाद में आपको दिखाऊंगा। अब इसके लेफ्ट साइड बॉक्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक स्टिकर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको जो है सीरियल नंबर और मॉडल नंबर दिख जाएगा, जो कि दोस्तों किसी भी एलईडी में ऐसा होता नहीं है, सिर्फ हायर में ही आपको बाहर दे रखा है सीरियल नंबर मॉडल नंबर। अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। हाँ निकाला, ठीक, रख दो। अब दोस्तों हमारी एलईडी बॉक्स से बाहर आ चुकी है। अब मैं इसमें से जो एसेसरीज निकल के आएंगी वह मैं आपको दिखा दूंगा। तो यह हमारी पहली एसेसरीज है, इसका वॉल माउंट। वॉल माउंट का बॉक्स दोस्तों काफ़ी हल्का है, तो कितना अच्छा होने वाला है इसका स्टैंड, वॉल स्टैंड, तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा खोल के। पहले मैं ऊपर से ही आपको इसमें से जो निकल के आता है दिखा दे रहा हूँ। यह इसका टेबल स्टैंड है, यह भी काफ़ी हल्का ही दिख रहा है। और दोस्तों ये है इसका रिमोट वगैरह इसमें दे रखा है, मैनुअल है, तो उसको भी मैं आपको जो है अभी बाद में दिखाऊंगा। पहले एलईडी को निकाल के दिखा दे रहा हूँ पॉलीथीन से। पॉलीथीन से बाहर हो चुकी है दोस्तों। अब मैं इसके बैक साइड की बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो दोस्तों यह है आपको जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी के मटेरियल के साथ मिलती है। यह दोस्तों आपको जो यह पूरा एरिया दिख रहा होगा, यह आपका मेटल का है। और यह जो आपको इधर देखने को मिल जाएगा, यह ऊंचा ऊंचा भाग यह आपका जो है प्लास्टिक का है। और यहाँ पे जो 4 स्क्रू दे रखे हैं, इसमें आप दोस्तों अपना वॉल माउंट सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे एक स्टिकर दे रखा है जो कि अभी से ही उजड़ा उजड़ा सा दिख रहा है। और इधर वाला दोस्तों आपको एक और स्टिकर देखने को मिल जाएगा जो कि सीरियल नंबर मॉडल नंबर का है। और यहाँ पे नीचे की साइड में दोस्तों आपको 7 बटन का ऑप्शन दे रखा है, जिसमें आपको जो है ऑन ऑफ की बटन है, वॉल्यूम कम तेज के लिए है, चैनल चेंज के लिए है, यही सब दोस्तों इसमें दे रखा है। यह है दोस्तों इसकी पावर केबल, जो कि हमें लगता है 2.5 मीटर की है, तो इसको मैं अभी बाद में आपको खोल के दिखा दूंगा। अच्छी क्वालिटी की भी है। और यहाँ पे अगर मैं इसकी पोर्ट की बात करूँ तो पोर्ट के नाम पे यहाँ पे काफ़ी सारे पोर्ट दे रखे हैं। यहाँ पे आपको एक एवी का पोर्ट दे रखा है, एक एंटीना का पोर्ट दे रखा है, और यहाँ पे आपको एक लैन का कनेक्शन और लाइन आउट का दे रखा है। यानी कि दोस्तों आप इसमें ईयरफोन आसानी से यूज़ कर पाएंगे। और दोस्तों लेफ्ट साइड में आपको जो है यहाँ पे कई सारे HDMI पोर्ट दे रखे हैं, यानी कि 3 HDMI पोर्ट इसमें दे रखे हैं। और 2 USB का कनेक्शन, काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों, आपका एक ख़राब हो जाए एक यूज करो। अब दोस्तों इसके नीचे की साइड की बात करूँ तो यहाँ पे नीचे की साइड में आपको मिल जाएगा एक 10 वाट का स्पीकर इधर, और एक इस साइड में मिल जाएगा। और उसी के जस्ट बगल में आपको टेबल स्टैंड लगाने का ऑप्शन दे रखा है, और एक इधर दे रखा है। और इसी के बगल में आपको एक इंडिकेटर का भी ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पे आप इसको ऑन करेंगे तो जो है वहाँ पे एक इंडिकेटर जलेगा। अब इसके दोस्तों मैं फ्रंट साइड की बात करूँ तो आप फ्रंट साइड इसका देख सकते हैं। यह इसकी डिस्प्ले, यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले के जस्ट नीचे की तरफ आपको एक हायर का लोगो देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और आप लोग देख सकते हैं नीचे के साइड में इसका फ्रेम दे रखा है, बट आपको 3 साइड से कोई भी फ्रेम देखने को नहीं मिलेगा। इस साइड और ऊपर के साइड और लेफ्ट साइड में आपको कोई भी फ्रेम देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक स्टिकर दिख रहा होगा, इस पे दोस्तों आपका लेमिनेशन करके आया तो इसको उजाड़ना रहता है, बट इसको हमने उजाड़ा नहीं है, क्योंकि जो है जिसकी है एलईडी वह उजाड़ने से मना कर दिया है।
अब दोस्तों मैं इसके एसेसरीज के बारे में बात कर लूँ तो यहाँ पे कई सारे भी एसेसरीज दे रखे हैं। पहले तो मैं आपको इसका मैनुअल दिखा दूँ। मैनुअल दोस्तों इसमें जो है आपका सारा कुछ मेंशन कर रखा है, कैसे आपको रिमोट को वर्क कराना है, कैसे एलईडी को चलाना है, कैसे इंस्टॉलेशन करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक मिल जाएगा रिमोट। अभी पहले मैं आपको रिमोट को खोल के पॉलिथीन से निकाल के दिखा दे रहा हूँ। तो ये हमारा रिमोट दोस्तों हाथ में आ गया है, खुल के देख सकते हैं आप। काफ़ी दोस्तों पतला रिमोट है, काफ़ी हल्का रिमोट है। यहाँ पे दोस्तों आपको जो है रिमोट के बारे में थोड़ा बता दूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक पावर ऑन ऑफ की बटन, और साइड में उसके जो है मिल जाएगा मेनू की बटन, और वहाँ पे म्यूट की बटन भी देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट राइट ऊपर नीचे और ओके की बटन देखने को मिल जाएगा। होम की बटन, बैक की बटन आपको देखने को मिल जाएगी, और बैलून की बटन देखने को मिल जाएगी। यूट्यूब आप डायरेक्ट इसमें खोल सकते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी पतला रिमोट है और काफ़ी मॉडर्न युग का रिमोट है, और इसमें काफ़ी कम बटन भी दे रखे हैं। और यह है इसका सेल में दोस्तों आपको दिख जाएगा एवरीडे का कि नहीं दोस्तों, पैनासोनिक का है यह। तो आप इसमें लगा के इसकी बैटरी रिमोट को वर्क करा सकते हैं। और यहाँ पे आपको ये टेबल स्टैंड देखने को मिल रहा है जो कि प्लास्टिक का है, तो काफ़ी हल्का है बट जो है ठीक है। और यहाँ पे इसका मिल जाएगा स्क्रू, जो से आप टेबल माउंट कर पाओगे, टेबल स्टैंड के लिए होता है। और यहाँ पे आपको दोस्तों मिल जाएगा इसका वॉल माउंट, यानी कि वॉल पे अगर आपको एलईडी को टांगना है या इंस्टॉल करना है तो यह आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है। आपको साथ में इसका स्टैंड दे रखा है। हालांकि दोस्तों स्टैंड आपका नाम मात्र के लिए दे रखा है, काफ़ी हल्का है। अब जो मैं इसको अपने रिमोट से ऑन कर लूँगा। ऑन करते ही दोस्तों इस पे आप लोग देख सकते हैं हायर का एक बड़ा सा लोगो लिख के आ गया है। अब दोस्तों आप इसकी ब्राइटनेस वगैरह देख ही सकते हैं, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। अब यहाँ पे आपको कुछ रिक्वायरमेंट पूरी करनी होगी। तो दोस्तों इसमें पहला इसका रिक्वायरमेंट आएगा आपके लिए लैंग्वेज चूज करने का। तो आप यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे, और आपको कंट्री चूज करना होगा तो इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे आपको कुछ डिस्क्लेमर वगैरह यूजर मैनुअल के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी देनी होगी, तो वहाँ पे आपको देना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको अब आ जाएगा वाईफाई कनेक्ट के लिए ऑप्शन। तो आप इसमें अपनी वाईफाई को कनेक्ट करा के इसके बाद प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं। अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमने वाईफाई को कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका कुछ पासवर्ड मांगेगा, तो पासवर्ड डाल के ओके कर देंगे, तब आपकी वाईफाई वर्क करना चालू कर देगी। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ट्रिम पॉलिसी दे रखी है, तो जिसको आपको जो है दोस्तों मानना पड़ेगा। इसको मानेंगे तभी आपकी एलईडी आगे की तरफ वर्क करना चालू करेगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हमारा फ्रंट पेज आ चुका है। फ्रंट मतलब इसका होम पेज है दोस्तों, ये इसका होम पेज है। होम पेज में आपको कई सारे ऑप्शन दे रखे हैं, प्राइम वीडियो, यूट्यूब, डिज्नी स्टार, सोनी, यही सब दोस्तों सारे ऐप इस पे फ्रंट पे ही आपको दे रखे हैं। तो आप यहीं से डायरेक्ट चला सकते हैं। तो मैं आपको यूट्यूब पे कुछ वीडियो चला के दिखा दे रहा हूँ। यूट्यूब दोस्तों हमारा खुल चुका है। इसमें हम जो है दोस्तों आपको 8K वीडियो चला के दिखाऊंगा, और इसकी क्वालिटी देख के आप खुद ही बताना कि कितनी अच्छी आपको लग रही है या नहीं लग रही है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी सारी 8K वीडियो आ चुकी है, उसमें से मैं एक प्ले करके आपको दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों जब प्ले करेंगे ना आप, चाहे जितने से महंगे टीवी लाएंगे, उसमें आपका पहले प्रचार दिखाना ही दिखाना है, विज्ञापन जरूर दिखाएगा, उसके बाद ही आपका कोई भी वीडियो प्ले होगी। यहाँ पे दोस्तों हमारी वीडियो प्ले हो चुकी है। अब मैं इसकी क्वालिटी बढ़ा के 1080 पे आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस फूल के आप जो है रंग रंग एक एक गिन सकते हैं, कितनी अच्छी अच्छी क्वालिटी की इसमें आपको रंग, इसका ब्राइटनेस वगैरह देखने को मिल रहा है। इसकी डिस्प्ले दोस्तों लिक्विड डिस्प्ले है। मैं इस पे उंगलियां ऐसे ऐसे देखिए कर रहा हूँ, तो इसमें आपको जैसे लिक्विड की तरह कुछ चलता हुआ नजर आ रहा होगा। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको साउंड क्वालिटी टेस्ट करवा दे रहा हूँ। तो साउंड क्वालिटी के लिए यह वीडियो आपके लिए अच्छा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे लोग बैठे थे। तो इसको हमने स्किप करके यहाँ पे ये वाला गाने को ओपन कर दिया। तो इसका गाना आप दोस्तों सुन के बताइए इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है।
हमें बहुत अच्छा लगा। अगर आपको भी अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और इस एलईडी से रिलेटेड कोई भी प्रश्न अगर आपके मन में हो तो वह कमेंट सेक्शन में लिख के हमसे जरूर पूछ लीजिएगा। मैं उसका उत्तर देने के लिए आपका प्रयास करूंगा।